आउज़बिल्ल हिमन शवान बसमिल्लम रहीम के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहाय रहम वाला है और नबी करीम हज़रत महमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद बेहदरुद्लम अल्लाकम नाजरीन आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन नाजरिन कराम आज की इस वीडियो में हम आपको जिस बुज़ुर्ग हस्ती के मज़ार अकदस की जीतारत करवा रहे हैं वो हैं हज़रत हैंज़रत दत्ा हजवे रहमत दाता अली हजवे रहमत का मजार अकदस पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर ज़िला लाहौर में वाक़ है नाजरीन कराम आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत दाता अली हजबरी रहा की एक करामत भट्टी कौम के कबूल इस्लाम का वाक़ बताएँगे जो यकीन आपके लिए दिलचस्पी का बास होगा नाजरन उस दौर में भाटी के इलाके में बेशतर आबादी हिंदुओं की थी जो भट्टी कहलाते थे और भाटी की वजह तस्मिया भी यही थी मुसलमान अकीदतमंद जो दाता साहब की ज़्यारत और रुशदो हिदायत के लिए आते थे उनका अक्सर गुज़र भाटी से ही होता था क्योंकि दाता साहब का मस्कन भाटी के बाहर था इसलिए अकीदतमंदों ने भाटी का नाम बदल कर आप के नाम पर हजवेरी महला रख दिया भट्टी कहलाने वाले हिंदुओं को ये बात नागवार महसूस हुई उन्होंने जय सिंह की कयादत में एक वक्त हज़रत सैयद अली हजवे रमतल के पास भेजा जिसने उन्हें अपने जज्बात से आगाह किया हज़रत दाता अली हजवरी रहाम ने हिंदुओं की शिकायत को बड़े ठंडे दिल से सुना और फ़ैसला सदर फरमाया कि उसका नाम भाटी ही रहेगा ज़ाहरी नमूद नुमाइश और ख़ुद सताइश को जब आप रहमतल्लि ने ठोकर मार दी और ये कहा कि अल्लाह ताला के बंदों को ज़ाहरी जेब व ज़ीनत गवारा नहीं होती और ना ही वो दुनियावी जेब व ज़ीनत को पसंद करते हैं बल्कि हमेशा अपने सफ़ाए बदन की तरफ़ ध्यान देते हैं आप रहा के इस फैसला से हिंदू भट्टी और उनके वफ्दगा लीडर इतने मुतासर हुए कि उन्होंने आपके हाथों पर इस्लाम कबूल कर लिया उस दिन से सब भट्टी मुसलमान कहलाने लगे और ये वो ही भट्टी मुसलमान हैं जो जज्ब इस्लाम से आज तक सरशार हैं नाजरेन कराम इस वाक़े की तस्दीक दूसरे मर्रखन ने भी की है नाज्रन कर उनकी किताब हज़रत दाता गंज बख्श और सुपर चुल बायोग्राफ़ी में ये वाक़ दर्ज है नाजरन क्राम करामत का लफ्ज़ करम से है अल्लाह ताला के करम से ऐसा फ़ेल जो उसके वली से सरजद हो जिससे इंसानी अकल और कुत आजिज़ हो जाए करामत कहलाता है नाजेन क्राम अल्लाह ताला के वलियों के सामने जब बातिलत आकर टक्कर लेती है तो अल्लाह अपने वलियों को सच्चा करने के लिए उनसे ऐसी ताकत का इजहार करवाता है जिससे बातिल आजिज़ हो जाता है तो ये करामत बन जाती है सूफिया के नज़दीक अल्लाह के बंदों से करामत का सरजद होना बरहक़ है नाजरन कराम जिस तरह वलायत नबूत के ज़ेर साया है ऐसे ही करामत भी मौज़ा के ताबे है यानी वली की करामत नबी के मजज का अक्स है नाजरेन कराम मौज़ा का जहूर पैगम्बर से और करामत का जहूर अल्लाह के वली से होता है साहिब मौज़ा शुरू में तसरफ पैदा कर सकता है क्योंकि वो खुदा का नबी होता है और साहिब करामत के लिए इतवा शरीत ज़रूरी है क्योंकि वली की करामत शरा के बरक्स नहीं होती है बल्कि आयन शरा को हक़ साबित करने के लिए होती है नाजरन कराम करामत अल्लाह ताला की अनायतों में से है हज़रत सैयद दाता अली हजवे रहमत कामिलीन में से हैं इसलिए आप रहमत करामात का इज़हार हुआ है अल्लाह ताला त आपको करामात के जहूर से मुकरम किया बेशुमार करामात आप रहमत ला से सरज़द हुए नाजिन कर शाह जल्द एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे चैनल में नए आने वाले मोजिज़ मेंबरान को हम खुश आमदीद कहते हैं और गुजारिश करते हैं कि वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर क्लिक करें अल्लाह नगेबान